तो दोस्तों आज मैं LG TV का नो साउंड प्रॉब्लम के ऊपर ये जो वीडियो बना रहा हूँ। तो ये वीडियो के अंदर मैं आपको बताना चाहता हूँ, आप पुराना टेक्नीशियन होगा तो आप अभी ये वीडियो को स्किप कर दीजिए, और न्यू टेक्नीशियन होगा तो ये वीडियो आप शुरू से लास्ट तक देखिए। देखने के बाद और ये वीडियो का लास्ट में कमेंट करके बातें कि ये वीडियो के अंदर आपको जो इन्फॉर्मेशन शेयर किया आपका कुछ फ़ायदा मिला है कि नहीं। ठीक है, आप ज़रूर एक कमेंट कर दीजिए। ठीक है, तो चलिए मैं बिना टाइम वेस्टेज नहीं करना चाहता हूँ, ये टीवी का जो साउंड प्रॉब्लम है कैसे रिपेयर किया जाता है आपको ये वीडियो के अंदर दिखाता हूँ। ठीक है दोस्तों, चलिए मैं वीडियो स्टार्ट कर रहा हूँ। तो दोस्तों आप देख सकते हो ये जो LG का टीवी है, ये 14 इंची का एक नॉर्मल CRT टीवी है LG का। तो चलिए आपका सामने सप्लाई देके दिखाता हूँ कि इसका जो प्रॉब्लम। ठीक है, तो सप्लाई दे दिया, इसका इंडिकेटर जल रहा है। ठीक है, इंडिकेटर जल रहा है मतलब टीवी तो ऑन होना चाहिए, बट टीवी तो अभी ऑन नहीं हो रहा है। तो कभी कभी होता है कि स्टैंड बाई ऑन कराना पड़ता है। तो चलिए फिर भी ये जो पावर इंडिकेटर जल रहा है इसका पास ही पावर बॉटम है, मेन AC सप्लाई स्विच। तो ये ऑफ़ किया और इंडिकेटर तो दोस्तों ऑफ़ हो गया। तो चलिए कोई बात नहीं, दोबारा इंडिकेटर पावर स्विच को ऑन करना पड़ेगा। इंडिकेटर फिर भी ऑन हो गया, तो तब भी दोस्तों टीवी चालू नहीं हो रहा है। तो चलिए एक एक जो बॉटम स्विच है पुश करके देखता हूँ। मेनली जो चैनल प्लस बॉटम वो पुश करने के बाद टीवी ऑन हो जाता है। तो लगता है टीवी ऑन हो गया, तो थोड़ा सा रुकना पड़ेगा। ठीक है, तो आप थोड़ा सा वेट कीजिए, मैं आपको बहुत क्लियर करके समझाने के लिए मैं कोशिश करूँगा। अब न्यू टेक्नीशियन होगा तो ये वीडियो लास्ट तक वॉच कीजिए। दोस्तों वीडियो तो आ गया, बट दोस्तों टीवी का साउंड नहीं आ रहा है, तो मतलब इसका नो साउंड प्रॉब्लम है। तो दोस्तों LG टीवी का नो साउंड प्रॉब्लम का ऊपर मैं ऑलरेडी एक वीडियो बनाया, एक नहीं मैं बहुत अलग अलग टीवी के ऊपर वीडियो बनाया। ठीक है, आप साउंड प्रॉब्लम के ऊपर प्ले लिस्ट चेक करेगा तो वीडियो प्रॉब्लम के ऊपर बहुत कुछ टाइप वीडियो प्रॉब्लम साउंड प्रॉब्लम के ऊपर वीडियो मिल जाएगा। तो इसका वॉल्यूम भी मैं चेक करके देखा, टीवी का वॉल्यूम ओके है, मतलब फुल है। सेटअप बॉक्स का वॉल्यूम अभी टेस्ट करके देख रहा हूँ कि सेटअप बॉक्स का रिमोट अभी इसी टाइम काम नहीं कर रहा है। तो चलिए मैं हो सकता है इसका बैटरी लूज़ हो गया, तो फिर भी एक बार ट्राई करके देखता हूँ। तो दोस्तों रिमोट तो अभी काम नहीं कर रहा है, आप थोड़ा सा वेट कीजिए। तो दोस्तों अभी देखिए रिमोट का वॉल्यूम भी, ये जो सेटअप बॉक्स का वॉल्यूम भी फुल है, तो तब भी साउंड नहीं आ रहा है। तो चलिए टीवी का बैक कवर का पीछे इसका मॉडल नंबर लिखा है, आप देख सकते हो। ठीक है, तो ये टीवी का बैक कवर का पीछे इसका मॉडल नंबर है। ठीक है, तो चलिए कुछ भी टीवी हो सकता है, नो साउंड प्रॉब्लम जब आएगा फर्स्ट क्या चेक करना पड़ेगा। तो बैक कवर ओपन करने के बाद आपको एक बार दिखाता हूँ कि ये टीवी का पीछे बैक कवर ओपन करने के बाद देखिए कि बहुत धूल और मिट्टी जैसा इस तरह देखा जाता है। ठीक है, तो ये तो साफ़ करना पड़ेगा, और साफ़ करने का बाद भी ये सब कुछ चेक करके देखूँगा। तो चलिए फर्स्ट टाइम आपको जो दिखाना चाहता हूँ, आप थोड़ा सा वेट कीजिए। ठीक है, इसका जो वायरिंग है डिगोसिंग कॉइल ओपन कर दिया, और ये साउंड स्पीकर का कनेक्टिंग पॉइंट है ये भी मैं एक बार ओपन कर दिया। ठीक है, ओपन करने के बाद आपको एक बार दिखाना चाहता हूँ ये जो IC 5 पिन का साउंड IC है, तो IC का नंबर क्लियर आ रहा है कि नहीं आप कमेंट करके बातें। पर दोस्तों मन में जो लग रहा है ये TDA 2006 इसका साउंड IC नंबर है। दोस्तों ये साउंड IC देखिए थोड़ा लूज लग रहा है, तो क्या ये IC फॉल्ट हो गया है कि नहीं ये भी चेक करना पड़ेगा। तो दोस्तों उसका पहले एक बार स्पीकर, दो स्पीकर को एक बार चेक करना पड़ेगा। ठीक है, क्यों होता है कि कभी एक स्पीकर पहले से ही फॉल्ट हो जाता है और एक स्पीकर से साउंड आता है, और कुछ दिन का बाद जब वो स्पीकर फॉल्ट हो जाएगा तो साउंड ऐसा पूरा बंद हो जाएगा। ठीक है, तो बहुत मिट्टी धूल इसका अंदर है, तो एक बार स्पीकर चेक करके देखूँगा। तो चलिए इसी टाइम आपको दिखाना चाहता हूँ, ये देखिए मीटर का क्वांटिटी शो हो रहा है और स्पीकर का अंदर कुछ भी क्वांटिटी दोस्तों नहीं है। मीटर पर फॉलो कीजिए, स्पीकर का कुछ भी क्वांटिटी नहीं है। तो इसका दोनों साइड स्पीकर है, ये साइड के स्पीकर भी एक बार चेक करके देखना पड़ेगा। तो दोस्तों ये साइड का स्पीकर का भी कुछ भी क्वांटिटी नहीं है। तो उसका बाद आता है कि मेन टॉपिक। अब ये वीडियो इसी टाइम ध्यान से वॉच कीजिए। मैं न्यू टेक्नीशियन को मेनली जो दिखाना चाहता हूँ ये वीडियो के अंदर कि स्पीकर का कनेक्टिंग पॉइंट PCB से फर्स्ट आपको ओपन करना पड़ेगा, नहीं तो IC शॉर्ट होगा तो तब भी क्वांटिटी स्पीकर का अंदर आप देख सकते हो। तो इसीलिए
मेन पीसीबी से आईसी का कनेक्टिंग पॉइंट ओपन करना पड़ेगा। और ये जो स्पीकर को मैं आपको ओपन करके दिखाना चाहता हूँ, मैं वीडियो को थोड़ा स्किप कर दिया क्योंकि एक स्पीकर ऑलरेडी लगा है। यहाँ पर जो कनेक्टिंग पॉइंट है स्पीकर का, जो कनेक्टिंग पॉइंट कभी कभी होता है कि बहुत न्यू टेक्नीशियन काट करके सोल्डरिंग कर देता है। बट दोस्तों यहाँ पर छोटा सा लॉक है, ये लॉक को थोड़ा सा प्रेशर देना पड़ेगा। प्रेशर देने के बाद थोड़ा सा ये खींचने के बाद ये जैक देखिए ओपन हो जाता है। तो इसी तरह एक मोटा वाला और एक सरू वाला होता है। तो इसका अंदर भी एक छोटा सा लॉक है। आपका सामने में प्रैक्टिकली करके दिखाता हूँ कि ये लॉक को थोड़ा सा प्रेशर देने के बाद और थोड़ा सा खींचने के बाद ये वायर को इस तरह पकड़ के ये लॉक ओपन हो जाता है। तो दोस्तों ये बहुत ही इम्पोर्टेंट चीज़ है। तो जिसका इसका ऊपर नॉलेज नहीं है, बहुत वायर लेके खींचेगा तो तब भी बाहर नहीं होगा। और मेरा पास दोस्तों सेम टाइप एक स्पीकर है, ये छोटा सा है बट इसका दोनों साइड जो नाट लगाने का पोजीशन सेम ही है। तो इसलिए ये मैं यहाँ पर यूज़ करूँगा। और ये जो जैक देखिए ये आसानी से इसका अंदर ये थोड़ा सा पुश करेगा तो इस तरह ये भी लॉक हो जाता है। ठीक है, मेरे न्यू टेक्नीशियन ये आपका दिमाग में रहेगा तो आप कुछ भी इस तरह क्लिप देखेगा तो बैंडेड पीसीबी के अंदर आसानी से इस तरह कनेक्शन कर सकते हो। तो दोस्तों चलिए कोई बात नहीं, ये सिंपल सा तरीका है बट ये छोटा सा काम है। कभी कभी ये बड़ा हो जाता है कि कट करना पड़ेगा, सोल्डरिंग करना पड़ेगा इस तरह। तो पहले से ही दोस्तों ये दो स्पीकर एक कनेक्शन किया और ये अभी आपका सामने एक स्पीकर कनेक्शन करके दिखा है। और इसी टाइम चलिए एक बार सप्लाई देके देखूँगा कि साउंड आता है कि नहीं। ठीक है, तो सप्लाई दे दिया, थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा। कुछ पीसीबी के अंदर साउंड और पिक्चर एक साथ आता है, थोड़ा सा वेट करना पड़ता है। तो अभी देखिए दोस्तों स्क्रीन पर फॉलो कीजिए। तो दोस्तों इसका वीडियो आ गया, साउंड तो दोस्तों जरूर इसका अंदर मिलेगा। तो जिस तरीके से तस्वीरें देख रहे हैं हम लोगों ने कई लोगों को बचाने की कोशिश की, लेकिन फिर भी 8 लोगों की अब तक मौत हो चुकी है। जिन लोगों को अस्पताल में भर्ती कराया गया है उन लोगों की स्थिति अभी कैसी है?